हेल्दी रेसिपीज में आपका स्वागत। आज हम खमन ढोकला बनाने जा रहे हैं। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हम बड़ा मिक्सिंग जार बाउल लेंगे। इसमें हम ये 2 टेबलस्पून हमने ऑयल ले लिया है। ये हमने मस्टर्ड ऑयल लिया है जिसको हमने बॉईल करके ठंडा कर लिया। अब इसमें हम 1 पिंच हींग और 2 पिंच हल्दी लेंगे। इसके अंदर हम 3 टेबलस्पून चीनी है पीसी हुई। और ये हमने अदरक और मिर्च का पेस्ट ले लिया। और ये हमने 1 टीस्पून सिट्रिक एसिड लिया है। सिट्रिक एसिड आपको कोई भी मेडिकल शॉप में मिलता है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसमें हम 2 टेबलस्पून पानी डालेंगे। ये नॉर्मल पानी इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है। अगर चीनी जो भी है इसमें मिक्स हो जाना चाहिए अच्छे। अभी मिक्स हो गया। अब हमने ये 1 कप बेसन लिया हुआ है जिसको हमने सीव कर लिया है। इसका वेट अप्रॉक्स 130 से 150 ग्राम्स है। अब हम इसको डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हमने हाफ कप वाटर लिया हुआ है, पानी लिया हुआ नॉर्मल पानी। थोड़ा थोड़ा डाल के हम इसका एक बैटर बना देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एकदम ये बैटर हमें फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का बनाना है। और 2 टेबलस्पून पानी। अब हम इसको देखते हुए उसके हिसाब से थोड़ा सा नमक डालेंगे। थोड़ा सा आप अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट कर। अब इसको हम 4 से 5 मिनट अच्छा सा फेंट लेंगे और ये थोड़ा सा फ्लफी हो जाएगा और थोड़े थोड़े बबल्स आने शुरू हो जाएंगे। इसको फेंटते हुए हमें 4-5 मिनट हो गए हैं। ये देखिए इस पे बबल्स आ गए हैं। अब इसको हमने ढक के 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट देना है। 10-12 मिनट हो गए हैं। अब हम इसको चेक कर लेंगे। थोड़े से इसमें और बबल्स आ गए हैं। थोड़ा सा फेंट लेते हैं। बस अब 1-8 मिनट में फेंटेंगे। और इधर हम कुकर में बना रहे हैं तो हमने कुकर को गैस पे रख दिया है। थोड़ा सा पानी डाल ये हाई फ्लेम कर देंगे। और हमने अपने पैन को भी ग्रीस कर लिया है। ये हमने 6.5 इंच का लिया हुआ है।
अब इसमें हम 3/4 टीस्पून मीठा सोडा, बेकिंग सोडा डालेंगे। अब 1 मिनट इसको बीट करेंगे और अब ये फ्लफी हो जाएगा। जैसे ही फ्लफी होगा हम इसको ग्रीस्ड पैन में डाल देंगे। ये देखिए ये फ्लफी हो गया। अब इसको हम तुरंत ग्रीस्ड पैन में और इसको हम अपने स्टीमर में रखेंगे और हम इसको बंद कर देंगे और इसकी विसल निकाल देंगे। अब इसको हम 10 से 12 मिनट बिल्कुल नहीं देखेंगे। 10 से 12 मिनट के बाद हम चेक करेंगे कि हो गया है कि नहीं। 12 मिनट हो गए हैं और हमारा ऐसे ही चल रहा है। और इसको हम उतार देंगे, इसको खोलेंगे नहीं और यहाँ पे हम तड़का तैयार कर देंगे। हमने ये रखी, इसको आँच इसको स्लो कर देंगे। इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे, 1/2 टीस्पून। इसको थोड़ा गर्म होने देंगे। इसमें हम ये राई, 1 टीस्पून राई लेनी है, ये डाल देंगे। अब राई तड़क गई है, इसमें हम मिर्ची, हमने 1 हरी मिर्च काट के रखी है, इसको डाल देंगे। और हमने थोड़ी सी कड़ी पत्ते लिए हैं, वॉश करके लिए हैं। ये जब क्रैकर्स हो जाए सारा कुछ, तो इसमें हम 1 कप पानी और अब आंच हम फुल पे कर देंगे। अब इसमें हम 1 टीस्पून शुगर, अभी हमने दूसरी शुगर ली है, पहले हमने पिसी हुई इसलिए ली थी क्योंकि वो जल्दी घुल जाती है। और थोड़ा सा नमक, नमक हमने उसमें भी डाला हुआ है, इसलिए इसको बॉयल करने देंगे। ये हमारा पानी बॉयल हो रहा है। अब इसमें हमने 1 नींबू का रस ले लिया है, ये डाल और गैस ऑफ कर देंगे। अब इसको हम साइड कर देते हैं। कुकर को हो गया है, नाइफ डालते चेक कर ये देखिए हमारा नाइफ क्लीन आया। लेकिन अभी हम इसमें से इसको निकालेंगे नहीं, अभी इसको ढक इसको भी ठंडा होने देंगे और इसको भी ठंडा होने देंगे। जब थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब हम इसको निकालना और मिक्स करना। ये थोड़ा ठंडा होने पर हमने इसको कुकर से निकाल लिया। अब ये दोनों चीजें थोड़ी थोड़ी ठंडी हैं। अब हम इसको मोल्ड से निकालते हैं। पानी वैसे हमने मोल्ड में ही डालना है, लेकिन हम पहले एक बार चेक कर लेंगे। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है। ये बहुत सॉफ्ट है, लेकिन अभी हम इसको काटेंगे नहीं, हम इसको वापस मोल्ड में डालेंगे और ये सारा पानी इसके अंदर पोर कर देंगे। अब इसको थोड़ी देर के लिए ढककर ऐसे ही छोड़ देंगे, तो ये सारा पानी पी लेगा। फिर हम इसकी कटिंग इसने ये सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है, बिल्कुल पानी नहीं है। अब इसको हम कट कर देंगे।
हम सारे पीसेस ऐसे ही निकाल देते हैं। ये हमने अपना ढोकला काट लिया है। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है और इसका ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बना है। अब आप भी ये ढोकला बनाइए और एंजॉय करिए। और यदि आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें।